नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे कि बकरी या बकरे को जुकाम खांसी हो जाए तो देसी इलाज क्या करें। हाय दोस्तों, मैं हूं रविंदर सिंह। आप देख रहे हैं बेस्ट फार्मर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं कि बकरी या बकरे को खांसी जुकाम हो जाए तो देसी इलाज क्या करें। अगर दोस्तों आप अंग्रेजी इलाज कराना चाहते हैं तो टेरामाइसिन की गोली दे सकते हैं या टेरामाइसिन का इंजेक्शन लगा सकते हैं। ये तो हुआ अंग्रेजी इलाज। अब बात करते हैं देसी इलाज की। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, आपकी बकरी या बकरे को ऐसे खांसी आती है, गले में खरखराहट होता है, आँख से पानी टपकता है, नाक से पानी टपकता है, तो दोस्तों ऐसे लक्षण आपके बकरी या बकरे में दिखाई दे तो आपको समझ जाना कि आपकी बकरी को जुकाम सर्दी हो गई है। तो आपको ये देसी इलाज क्या करना है, आपको लेना है गुड़ और अदरक और लेना है अजवाइन। ठीक है दोस्तों। इनको अच्छी तरह से उबाल लेना है पानी में उबाल कर उस पानी को छान ले और छान कर अपने बकरी या बकरे को थोड़ा थोड़ा करके पूरे दिन में पिला दे। मतलब कि आप एक दिन में पिला सकते हैं 2 या 3 लीटर पानी पिला सकते हैं आसानी से। ठीक है दोस्तों। और एक छोटा सा उपाय और है, आप अपने घर में चाय पीते हैं तो चाय बनाने के बाद जो चाय पत्ती बचती है, ठीक है दोस्तों, तो उस चाय पत्ती को गरम गरम अपनी बकरी या बकरे को खिलाइए। इससे भी आपकी जुकाम में खांसी जुकाम में फ़र्क पड़ता है। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको शेयर करें ताकि किसी किसान भाई की इस वीडियो के माध्यम से मदद हो सके। और लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। ठीक है दोस्तों। जय जवान जय किसान।